हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर न्यू व्लॉग। आज का व्लॉग स्टार्ट है हमारे छोटू का किचन। सो लेट्स एंजॉय। वेलकम। वीडियो स्टार्ट होते ही आप ऐसे मत सोचना कि ये क्या आगे इतना अच्छा बच्चा और ये उसको क्या लगे। आप ऐसे बिल्कुल भी मत सोचना क्योंकि उसको लगी है वो दादर से गिर गया था साइकिल लेके, तो उसकी वजह से उसको लगी है और उसकी धमाल अभी भी कम नहीं हो रही। तो उसकी धमाल को थोड़ा कम करने के लिए, उसको कुछ काम में निपटाने के लिए ये मैंने कुछ उसको काम दिया था। तो वो ये काम अपने बखूबी से अपना फूड टाइम एंजॉय कराए। हमारे छोटे मास्टर शेफ मिस्टर पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज सिंह गोहिल। So he make the sandwich and very beautiful and proper अपना वो लगा रहा है सब मैनेजमेंट करके, पूरा चाट मसाला वगैरह सब कुछ डाल के अपने खुद से ही वो अपना अच्छे से बना रहा है। किसी ने कुछ रिस्ट्रिक्शन नहीं दिया, कुछ नहीं, सब अपने मर्जी से कर रहा है। कहते हैं ना, हुनर अपने आप में अंदर होता है, तो ये हुनर उसका दिख रहा है अभी हमको। देखो कितने अच्छे से लगा रहा है वो चाट मसाला भी, ये सब रखता है। सो यू कैन एन्जॉय दिस वीडियो। પૃથ્વી શું બનાવ્યું તે? સેન્ડવિચ બનાવ્યું. આમ કરો, શું બનાવ્યું? સેન્ડવિચ. ये હવે શું કરવાનું છે? इसको क्लोज करना है, ठीक है? अरे वाह, પૃથ્વીએ શું બનાવ્યું? मैं सैंडविच बनाई. ये टोस्टर में अब पृथ्वी सैंडविच रखेगा। कैसे रखोगे? वेरी गुड। अरे वाह, वेरी गुड पृथ्वी ना। ये पृथ्वी ने रखा है सैंडविच ग्रिल करने, टोस्ट करने, सॉरी ग्रिल नहीं टोस्ट, है ना पृथ्वी? कैसा लग रहा है आपको सैंडविच बना के? अच्छा. अच्छा लग रहा है, वेरी गुड। बहुत सारे धुआं के साथ पृथ्वी ने कैसा पकाया है हम वो देखेंगे, ठीक? कैसा पकाया है पृथ्वी ने? और वाह, पृथ्वी ने बनाया अच्छे से बढ़िया वाला टोस्ट सैंडविच। कैसे कट करना है इसे? ये दिखाओ मेरे को, दिखाओ। पृथ्वी कैसा बना है आपका सैंडविच? अच्छा. ओके, तो गाइस पृथ्वी ने अपना अच्छे से सैंडविच बना लिया। तो प्लीज़ आप भी कृपया करके प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल